بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبا کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 301 میں سپارہ نمبر 19 سے سورہ نمل کی منتخب کردہ آیت 15 کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جس میں کلام باری تعالیٰ و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا. کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. اور ہم نے داوود اور اس کے بیٹے سلیمان کو لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے کا علم عطا کیا، اور پرندوں وغیرہ کی بولی سکھائی، اور ان دونوں حضرات نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم کو نبوت کے ذریعے جنوں انس اور شیاطین کی تسخیر کے ذریعے اپنے مومن بندوں میں سے بہت سوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. آئیے طلباء کرام، ترجمہ کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کی تشریح و توضیح کی طرف. اس سے پہلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کا قصہ بیان فرمایا، اور اب ان آیات میں رب تعالیٰ حضرت داوود اور حضرت سلیمان کا قصہ شروع فرما رہا ہے. گویا ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے داوود اور سلیمان کو عظیم علم عطا کیا، اور ان دونوں نے کہا، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم کو اپنے بہت سے ایمان والے بندوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. حضرت موسیٰ اور حضرت داوود و سلیمان کے قصص تورات میں بھی مذکور ہیں، اور قریش کو معلوم تھا کہ ہمارے نبی کریم نے تورات اور انجیل نہیں پڑھی، اور نہ آپ علماء اہل کتاب کی مجلس یا ان کے مدرسوں میں رہے ہیں. اس کے باوجود آپ انبیاء سابقین کے متعلق وہ چیزیں بیان فرماتے ہیں جن کی تصدیق ان کی کتابوں میں تھی، اور اس سے یہ یقین حاصل ہو جاتا ہے کہ آپ کو ان انبیاء سابقین کے متعلق ان باتوں کا علم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ وحی سے ہوتا ہے، اور یہ آیتیں آپ کی اپنی بنائی ہوئی نہیں ہیں بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی آیتیں ہیں. اور ان صورتوں میں اللہ تعالیٰ بار بار ان انبیاء علیہ السلام کا ذکر فرماتا ہے تاکہ اس کلام کے وحی الہی ہونے پر بار بار تنبیہ ہوتی رہے، اور قریش کو بار بار یاد دہانی ہوتی رہے، اور سننے والوں کے دلوں میں، ان کے دماغوں میں حضور علیہ السلام کی نبوت پر دلائل تازہ ہوتے رہیں. حضرت داوود اور حضرت سلیمان کی سوانح کو مختصرا ذکر کر لیتے ہیں. حضرت داوود علیہ السلام کا نام و نسب اس حوالے سے امام ابو قاسم علی بن حسن معروف ابن اساکر آپ لکھتے ہیں کہ آپ کا نام داوود بن عیشا بن عربد بن ناعر بن سلمون بن بحشون بن غوینادب بن ارم بن حسرون بن کارس بن یحزوا بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے آپ کا نام داؤد بن زکریہ بن بشوا ہے. آپ اللہ کے نبی اور اس کی زمین میں اس کے خلیفہ ہیں، اور اہل بیت المقدس سے ہیں. روایت ہے کہ آپ دمشق کی جانب سے آئے تھے، اور آپ نے مرج السفر میں قصر ام حکیم کے پاس جالوت کو قتل کیا تھا. یہ
तालूत लश्कर लेकर रवाना हुआ तो उन्होंने कहा, बेशक अल्लाह तुमको दरिया के सबब से आजमाइश में मुबतला करने वाला है, सो जिसने उसमें से पानी पी लिया वो मेरे तरीक़े सहीहा पर नहीं है और जिसने उसमें से पानी नहीं पिया वो मेरे तरीक़े सहीहा पर होगा। ये दरिया वो दरिया है जो उम्मे हकीम बिनते हारिस बिन हश्याम के पुल के पास है। और सईद बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा, मैंने सुना है कि वो दरिया जिसमें हजरत यहया ने हजरत ईसा के लिए गुसल किया था। मुतअद्दद असानीद के साथ वहब बिन मुनब्बे से रिवायत है, हजरत दाऊद के चार भाई थे और इनके वालिद बहुत बूढ़े थे। हजरत दाऊद के भाई जालूत से लड़ने के लिए तालूत के लश्कर में शामिल हो गए थे और उनके वालिद घर में रह गए थे और उन्होंने हजरत दाऊद को बकरियां चराने के लिए रोक लिया था। इस वक्त लोग जालूत से लड़ने की तैयारी कर रहे थे। हसन ने बयान किया है कि हजरत दाऊद का कद छोटा था, आंखें नीली थी, सर के बाल कम थे, इनका दिल पाक और साफ था। जिस वक्त वो बकरियां चरा रहे थे तो उन्होंने निदा सुनी, ऐ दाऊद, तुम तो जालूत को कत्ल करने वाले हो, तुम यहां क्या कर रहे हो? अपनी बकरियां अपने रब की अमान में छोड़ दो और अपने भाइयों के साथ जा मिलो, क्योंकि तालूत ने कहा है कि जो जालूत को कत्ल करेगा वो उसको अपना निस्फ माल देगा और उससे अपनी बेटी की शादी करेगा। फिर हजरत दाऊद ने अपनी बकरियां अपने रब के अमान में छोड़ी और रवाना हो गए और अपने वालिद से ये कहा कि मैं भाइयों को देखने जा रहा हूं, उनका क्या हाल है? अपने वालिद को असल वाकया नहीं बताया। हजरत दाऊद अपने भाइयों के लिए ज़ादेरा लेकर रवाना हुए, उनके साथ उनका आसा था और पत्थर बरसाने वाला आला था जिससे वो दरिंदों को अपनी बकरियों से दूर रखने के लिए पत्थर मारते थे। सफर के दौरान एक पत्थर ने उनको निदा दी, ए दाऊद, मुझे उठाकर रख लो, मैं तुम्हारे लिए जालूत को कत्ल कर दूंगा। हजरत दाऊद ने पूछा, तुम कौन हो? उसने कहा, मैं वो पत्थर हूं जिससे हजरत इब्राहिम ने फलां फलां को हलाक कर दिया था और मैं अल्लाह के इज़्ज़त से जालूत को कत्ल कर दूंगा। हजरत दाऊद ने उस पत्थर को उठाकर अपने तोबरे में रख लिया। हजरत दाऊद फिर चल पड़े, फिर वो एक और पत्थर के पास से गुजरे, उसने भी ऐसा ही कहा, मुझे भी अपने पास रख लीजिए। हजरत दाऊद ने पूछा, तुम कौन हो? उसने कहा, मैं हजरत इसहाक का वो पत्थर हूं जिससे उन्होंने फलां फलां को कत्ल कर दिया था और मैं इसी तरह अल्लाह के इज़्ज़त से जालूत को कत्ल कर दूंगा। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया, मेरे बंदे दाऊद की नुसरत और मदद करो। फिर हजरत दाऊद ने आगे बढ़कर नारे तकबीर लगाया। फरिश्तों, हामिलीन अर्श और जन्नात और इंसानों के सिवा सब मखलूक ने उस नारे का जवाब दिया। जालूत और उसके लश्कर ने जब इसका नारा सुना, इस नारा का जवाब सुना तो उन्होंने ये गुमान किया कि अल्लाह ने तमाम मखलूक को उनके मुकाबले पर जमा कर दिया है। फिर जबरदस्त आंधी आई जिससे अंधेरा छा गया और जालूत खुद गिर गया और हजरत दाऊद ने उस पत्थर को उस गुलैल में डालकर ताक कर उसकी पेशानी पर मारा तो वो तीनों पत्थर अलग अलग जगह पर जाकर लगे। एक पत्थर उसकी पेशानी में घुस गया और उसको हलाक करके जमीन पर गिरा दिया। फिर दूसरा पत्थर दाएं जानिब के लश्करियों में घुस गया, उनको शिकस्त दे दी और तीसरा पत्थर बाएं जानिब के लश्करियों में घुस गया और उनको शिकस्त दे दी। उन्होंने ये गुमान किया कि उनके ऊपर पहाड़ आ गिरे हैं, उनमें अफरा तफरी मच गई और भगदड़ में उन्होंने एक दूसरे को कुचल डाला और वो एक दूसरे को रौंदते हुए मुंह फेर कर भाग गए और बहुत सारे लश्करी एक दूसरे के हाथों ही मारे गए। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फतह अता फरमाई और तालूत फतहो कामरानी के साथ बनी इसराइल के साथ वापिस हुआ। तालूत ने हस्बे वादा हजरत दाऊद के साथ अपनी बेटी का आकद कर दिया और उनको अपना निस्फ माल दे दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम और नस्ल के हवाले से हाफिज अबुल कासिम अली बिन हसन मारूफ इब्ने असाकिर आप लिखते हैं कि सुलेमान का नामो नस्ल इस तरह है, सुलेमान बिन दाऊद बिन अफशा बिन उबैद बिन नाइर बिन सलमून बिन यखशून बिन इमानाजिब बिन इर्म बिन खदरून बिन कारिस बिन यहूदा बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम अबुल रबी नबीउल्लाह बिन नबीउल्लाह अलैहिमुस्सलाम। बाज रिवायात में है कि हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिमुस्सलाम दमिश्क से आए थे।
सबसे पहले जिस नबी को मबऊस किया गया वो हजरत इदरीस थे, फिर हजरत नूह, फिर हजरत इब्राहिम, फिर हजरत इस्माइल, फिर इसहाक, फिर याकूब, फिर यूसुफ, फिर लूत। इस पर ये इश्काल है कि हजरत लूत तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हम आसर थे, फिर हजरत हूद, फिर हजरत साले, फिर शुआब, फिर मूसा, फिर हारून, फिर इलियास, फिर यसा, फिर यूनुस, फिर अयूब, फिर हजरत दाऊद, फिर सुलेमान, फिर हजरत जकरिया, फिर याहया, फिर ईसा, फिर सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको मबऊस किया गया। रब ताला ने हजरत सुलेमान के लिए हवाओं को और जिन्नात को मुसख़्क़र कर दिया था। जब हजरत सुलेमान ने दुआ फरमाई, मेरे मौला मेरी मगफरत फरमा और मुझे ऐसा मुल्क अता फरमा जो मेरे बाद और किसी के लायक ना हो, बेशक तू ही बहुत अता फरमाने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी दुआ को कबूल फरमाते हुए फसख्खरना लहुल रीह तजरी बिअम्रिही रुखाअन हैसु असाब, सो हमने हवा को उनके मातहत कर दिया और उनके हुक्म से जहां वो चाहते थे उनको नरमी से ले जाती थी। रब ताला ने हजरत सुलेमान के लिए जिन्नात को भी मुसख्खर किया था। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अश्शयातीना कुल्ला बन्नाइन वगवास, और कव्वी जिन्नात को भी उनके ताबे फरमान कर दिया जो हर किस्म की इमारत बनाने वाले और गोता लगाने वाले हैं। गोया रब ताला ने इरशाद फरमाया कि हमने मूसा और दाऊद को अजीम इल्म अता किया है और उन दोनों ने कहा, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमको अपने बहुत से ईमान वाले बंदों पर फजीलत अता फरमाई है। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान को अल्लाह ने जो अजीम इल्म अता फरमाया, इसके मिसदाक में उलमा व मुफस्सरीन कराम कुछ अकवाल करते हैं। कतादा ने कहा, इससे मुराद फहम है। दूसरा कौल, इससे मुराद सिनात कीमिया है। तीसरा कौल, इससे मुराद मुकदमात के फैसले करने का इल्म है। चौथा कौल, इससे मुराद अल्लाह ताला की जात व सिफात की मारिफत, अकायदे सहीहा और अहकाम शरईया का इल्म है। और पांचवा कौल, इससे मुराद परिंदों की बोलियां हैं। और छठा कौल, इससे मुराद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। यूं तो इल्म की ये तमाम अकसाम अल्लाह की नेमत है, लेकिन सबसे अजीम नेमत जिस पर शुक्र करना हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शान और उनके हाल के मुआफिक है, वो अल्लाह ताला की जात व सिफात, उसके मुतालिक जरूरी अकायद और अहकाम शरईया का इल्म है। बाज़ उलमा ने बयान किया है कि अल्लाह ताला ने 7 अफराद को 7 किस्म का इल्म अता फरमाया। हजरत आदम को अशिया के असमा का इल्म अता फरमा दिया, हजरत खिजर को तकवीनी उमूर और गैब का इल्म अता फरमा दिया, हजरत यूसुफ को ख्वाबों की ताबीर का, हजरत दाऊद को लोहे से जरा बनाने का, सुलेमान को परिंदों की बोलियों का, ईसा को तिब और हिकमत का, और हुजूर अलैहि सलातु वसलाम को मा काना व मा यकून और किताबो हिकमत का इल्म अता फरमा दिया। वकाला शुक्र लिल्लाही अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीर मिन इबादिहिल मुमिनीन। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता फरमाया, इसका शुक्र अदा करते हुए उन्होंने कहा कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमको अपने बहुत ईमान वाले बंदों पर फजीलत अता फरमाई है। किसी शख्स का अपने कलब, अपने फेल या अपने कौल से मुनइम की तजीम का इजहार करना उसका शुक्र कहलाता है। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान ने इस कौल से अल्लाह की तजीम की और उनका इस कौल से अल्लाह की तजीम करना दिल से अल्लाह की तजीम करने और अपने अफआल से अल्लाह ताला की तजीम को भी मुस्तलजम है और यही कामिल शुक्र है। शुक्र का एक और माना यह भी है कि अल्लाह ताला ने बंदे को जिस कदर नियमतें अता की हैं, इन तमाम नियमतों को उनके मकासिद में सरफ किया जाए जिन मकासिद के लिए वो नियमतें अता फरमाई गई हैं, तो ये भी एक तरह का शुक्र ही है। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान ने कहा, हमें अपने बहुत से ईमान वाले बंदों पर फजीलत अता फरमाई है, ये नहीं कहा कि उसने अपने सब बंदों पर फजीलत अता फरमाई है। इसका माना यह है कि उनको मालूम था अल्लाह ताला के कुछ ऐसे बंदे हैं जिनको अल्लाह ताला ने उनसे ज्यादा इल्म अता फरमाया है, अगरचे उनको बहुत लोगों से ज्यादा इल्म अता फरमाया है। इसकी दूसरी वजह यह है कि उन्होंने तवाजो और इनकिसार इख्तियार किया, क्योंकि जब कोई शख्स ये कहेगा कि मुझे सबसे ज्यादा इल्म दिया गया,
तो इसमें एक तकब्बुराना किबर और बड़ाई का पहलू निकलता है। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान को अल्लाह ताला ने अनवाउ अकसाम की बेशुमार नेमतें अता फरमाई थी। हजरत दाऊद को जालूत पर फतह अता फरमाई, उनको नबुव्वत से सरफराज फरमाया, उनको हुस्ने सौत अता फरमाया, जबूर अता फरमाई, लोहे को उनके हाथ पर नरम कर दिया और बहुत सी नेमतें अता फरमाई। इसी तरह सुलेमान को नबुव्वत अता फरमाई, परिंदों की बोलियां सिखाई, हुकूमत अता फरमाई, जिन्नात को उनके ताबे कर दिया, कसीर इनामात किए। लेकिन उन्होंने नियामतों का शुक्र अदा करते वक्त जिस नियामत का खसूसियत के साथ जिक्र किया, वो नियामत इल्म की नियामत थी।